तकरीबन 5 मिनट तक हम पहुंचने वाले हैं जी सेवन सिस्टर्स। वो ड्राइवर बहुत ही अच्छा था जी, उसने हमें प्रॉपर गाइड किया है। और यहाँ पे हम उसने हमें गाइड किया कि यहाँ पे स्टॉप है, कैफे वगैरह यहाँ बनी हुई ट्रांसफर है। उसके अलावा यहाँ पे रेस्ट करने के बाद आप यहाँ से घूम के आप उस तरफ जा सकते हैं। ठीक है जी, अभी हम थोड़ा रेस्ट करेंगे, बारिश भी स्टार्ट हो जाएंगे, थोड़ी देर देखते हैं ताकि बारिश थोड़ी थम जाए, फिर उसके बाद हम जाएंगे जी इस तरह। वो देखे ऊपर पहाड़ियों में पहुंच गए। बिल्कुल सेम लग रहा है कि जैसे इस्लामाबाद में हमारे शक्ल पड़ी है, तो हमने वो है सेम ऐसा माहौल है। और वेट करते हैं, कुछ खाना वाना खाते हैं यहाँ पे। अभी बारिश रुकी है दोबारा और हम प्लान कर रहे हैं जी अपना जो बिरयानी हमने जो रात को बनाई थी उसका तिया पांचा किया जाए। तो अब वो जल्दी करो यार, इससे पहले कि बारिश स्टार्ट हो जाए। यहाँ पे लगाओ सब। ये हमारा आ गया जी सैलेड। बाकी तो देख लें, यहाँ पे काफी लोग आए हुए हैं, मौसम भी थोड़ा ठंडा है। देखें कितना जबरदस्त पैक किया हुआ जी। ये हमारा रहा जी रायता, और ये रही हमारी बिरयानी। लेकिन एक प्रॉब्लम ये है कि हमारे पास अभी ओवन नहीं है जहाँ पे हम गर्म कर सकें, और हमें वैसे ही खाना पड़ेगा। चलो जी, आप भी हमारे साथ एंजॉय करें। I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. Anxiety, filling up every space, no privacy, and silently, it could build and build until you finally see, whoa, it's taking over, damn no closure, moving closer, no exposure, I just wanna be alone. इधर यहाँ पे कुछ विजिटर सेंटर्स भी बने हुए हैं, ठीक है जी, गिफ्ट शॉप्स भी हैं। दैन यहाँ पे कुछ इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। उसके अलावा आपको यहाँ पे लिखा है कि बर्ड सीन रिसेंटली जो यहाँ पे बर्ड्स देखेंगे जिससे वाले से इन्फॉर्मेशन है जी यहाँ पे। अभी हम अंदर जा रहे हैं, इन्फॉर्मेशन लेते हैं जी इनसे कि ये हमने क्लिक्स बना वो किस तरफ है। बिरयानी वगैरह खाने के बाद हमें थोड़ी कंफ्यूजन हो रही थी कि हमें किस तरफ जाना चाहिए। तो यहाँ पे जो विजिटर सेंटर है जो मैंने आपको अभी दिखाया पिछले एक क्लिप में, तो उन्होंने हमें समझाया भी है, और उसके साथ साथ हमें उन्होंने एक मैप भी दिया है कि आप इस मैप को यूज करके वहाँ पे जा सकते हैं। कि काफी ज्यादा क्या कहते हैं लंबी वॉक है, यहाँ से वापस आने के लिए हमें 2 घंटे भी लग सकते हैं। तो एनीहो हमने अब डिसाइड कर लिया, अपने जाना तो है। तो लेट्स सी, चलें जी, आप हमारे साथ घूमें। लेट्स, अल्लाह खैर करेगा। चलें जी, ये दरवाजा खोले भाई, एंड लेट्स सी। यस, परफेक्ट, देयर यू गो। प्लीज मेक श्योर इट्स क्लोज प्रॉपर्ली प्लीज। या दैट्स करेक्ट। मजा आने वाला है जी यहाँ पे। हे हे। बहुत ही ज्यादा सुना था जी सेवन सिस्टर क्लिफ्स के बारे से, तो हमने प्लान किया हुआ था जी जाना हमने यहाँ पे जरूर है, जो मर्जी हो जाए। और अल्लाह ताला से दुआ है कि या अल्लाह बारिश ना हो ताकि हमारा जो ट्रिप अच्छा गुजर जाए इंशाल्लाह। देखें जी, हम तकरीबन 20 से 25 मिनट हो चुके हैं चलते हुए, और हमने वहां से चलना स्टार्ट किया था, और वो जो हमारे साथ थे पीछे साथी वो पीछे रह गए जी। तो ये हमारे साथ अभी फिलहाल वो क्या कहते हैं छोटी सी झील चल रही है। और मोस्ट इम्पोर्टेंट यहाँ पे क्या चीज है कि हर परिंदे के हवाले से जो भी परिंदे यहाँ देखे जाते हैं आपको उनके हवाले से इन्फॉर्मेशन मिल जाती है। यहाँ पे इन्फॉर्मेशन है जी सवान के हवाले से। चलो जी, आप तकरीबन आधे रास्ते पहुंच चुके हैं, और यहाँ पे एक और गेट है जी, यहाँ ओपन करेंगे हम। और उस साइड बताया था कि यहाँ पे कुछ फ्लड बना है, आई थिंक यही है जहाँ पानी खड़ा हो। उसने कहा था कि हमें आप मुड़ के जाएंगे उस तरफ से, तो वहां से होते हुए आप इस तरफ आ जाएंगे। यहाँ पे हमने उस तरफ जाना है, इन पहाड़ियों की उस तरफ जाना है हमने। तो आई थिंक यहाँ से अभी ठीक है, क्लियर है रास्ता, तो हम इधर से जा रहे हैं ताकि लंबे चक्कर से बचे जा सके। ये तकरीबन 20 से 25 मिनट की और वॉक है जी, ठीक है जी।
आधा घंटा तकरीबन हो गया मैं चलते हुए। और वहां पे देख रहे हैं जो आपको व्हाइट व्हाइट वो कॉर्नर पे जो ये लैंडस्केप नजर आ रहे हैं, हमने वहां पे जाना है। और यही है जी हमारा आज का डेस्टिनेशन। कितना प्यारा मौसम है जी, काले गहरे बादल है जी, हल्की हल्की धूप है, हवा चल रही है और बहुत ही जबरदस्त जी, माशाल्लाह। वो जो वाइट वाइट आपको नजर आ रहा है ना पिक्चर्स में, गूगल पे आपको वो चीज देखने को मिलेगी।